दोस्तों नमस्कार, मैं राजेश वर्मा। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे आरओ से जुड़ी एक बहुत ही सिंपल छोटी सी प्रॉब्लम। सिर्फ हमें नहीं पता होती है, इसलिए हमें ये जो प्रॉब्लम है काफी भारी लगती है। दोस्तों कई बार क्या होती है, आरओ की ये जो मशीन होती है, इसको हम जिस टंकी से सप्लाई देकर रखते हैं, अचानक कभी उस टंकी में पानी नहीं रहा और आरओ जो है यहाँ पर चालू रहती है। तो कई बार क्या होती है, इस कंडीशंस में आरओ में एयर आ जाती है, सिर्फ हवा। उसके कारण पानी की जो सप्लाई है वो टंकी तक नहीं पहुंचती है। तो आरओ चालू होने के बाद सिर्फ इसमें मोटर चलने की और बजने की आवाज आती है, लेकिन न ही इससे रिजेक्टेड पानी बाहर जाती है और न ही फिल्टर होकर पानी इस स्टोरेज टैंक में आती है। दोस्तों इस कंडीशंस में बहुत ही सिंपल छोटी सी काम है जो कि हमें करना है, आप भी कर सकते हैं। ये वीडियो हम आपके लिए ही बनाए हैं। दोस्तों क्या होती है, ये जो मशीन है, ये जो मशीन है इसे मैंने नल पर फिट नहीं किया है। ये एग्जांपल के तौर पर मैं इस मशीन को लेकर आपके मशीन में कैसे आप चेक करेंगे उसके बारे में हम गाइड करते हैं। दोस्तों यहाँ पर देखिए, इस तरह से जो पाइप होती है जिसे हम नल पर फिट करके रखते हैं, जिससे पानी इस एक्सटर्नल फिल्टर में आती है, वहां पर फिलहाल उसे बंद करें। उसके बाद यहाँ से ये जो पाइप होती है इसे पुश करके दबाएंगे तो पाइप बाहर आ जाएगी। फिर नल की कनेक्शन को ऑन करके देखें कि यहाँ से पानी आ रही है या नहीं। अगर नहीं आ रही है तो आपको पता चल जाएगी कि नल पे पानी नहीं आ रही है। अगर पानी आ रही है तो यहीं पर ही आपकी जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाती है, क्योंकि इस एक्सटर्नल फिल्टर के अंदर अगर एयर गई होगी तो पाइप निकालते ही इस मशीन एक्सटर्नल फिल्टर से जो एयर है वो बाहर आ जाएगी। फिर आप इस पाइप को पुश करके लगाएंगे वापस तो इस एक्सटर्नल फिल्टर पे पाइप लग जाएगी और फिर आप नल से इस एक्सटर्नल फिल्टर में जो है पानी की सप्लाई दे देंगे और ज्यादा होगा। उसके बाद ये जो मशीन ऑन करेंगे तो इसकी जो मोटर भी चलेगी और पानी जाने के बाद इसकी मोटर की जो थोड़ी सी चलने की साउंड है वो भी चेंज हो जाएगी। फिर आप देखेंगे कि इस वाटर फिल्टर से वेस्टेज पानी भी निकल रही है और फिल्टर पानी भी आ रही है। तो काफी छोटी सी प्रॉब्लम होती है जिसे हमें सिर्फ नहीं पता होने के कारण से हमें भारी लगती है। तो मेरी इस वीडियो से अगर आपकी काम बन जाती है तो वीडियो आगे शेयर कर दीजिएगा। हम फिर मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। हमारे इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी हमारे दर्शक का प्रेम पूर्वक दिल से धन्यवाद।